बजट सत्र के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐसा कुछ किया जो सदन में कम ही देखने को मिलता है। सत्र खत्म होने के बाद सपा से राज्यसभा सांसद रेवती रमन सिंह संसद में मौजूद अपने चैम्बर की तरफ जा रहे थे। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें चौंकाते हुए बीच में ही रोक लिया। इस दौरान पीएम मोदी ने उनका हालचाल पूछने के साथ उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली। पीएम के साथ उनकी ये बातचीत करीब 4 से 5 मिनट तक चली। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में शामिल राज्यसभा सांसद रेवती रमन सिंह संसद में सरकार से आयुष्मान भारत योजना में कैंसर पीड़ितों के इलाज के लिए प्रावधान करने की मांग की थी। उनकी ओर से सरकार से कहा गया था कि सरकार को इस योजना में इलाज की राशि 5 लाख रुपए से बढ़ाकर 25 करनी चाहिए और कैंसर पीड़ितों को भी इसमें शामिल करना चाहिए। सदन के शून्यकाल में इस मुद्दे को उठाते हुए उन्होंने कहा कि देश में कैंसर तेजी के साथ फैल रहा है। यदि हमने इसे यही नहीं संभाला तो ये सुनामी की तरह देश में फैल जाएगी। आगे उन्होंने कहा कि आज रोजाना इस बीमारी से 1000 से 1500 लोग देश में मर रहे हैं और एक साल में करीब 12 से 15 लाख लोगों की इससे मृत्यु हो रही है। देश के 60% से अधिक लोग आज भी गाँव में रहते हैं जहाँ कैंसर जैसी घातक बीमारी का इलाज करने के लिए कोई सुविधा नहीं है। इसके साथ ही सिंह ने सरकार से अपील की कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की मदद से देश में प्रत्येक गांव में कैंसर की जांच के लिए कैंप लगाए जाए ताकि इस खतरनाक बीमारी का समय पर पता चल सके, क्योंकि दूसरी और तीसरी स्टेज पर पहुंचने के बाद इस बीमारी का इलाज असंभव है। बजट सत्र के आखिरी दिन प्रधानमंत्री मोदी ने विपक्ष के तमाम बड़े नेताओं से मुलाकात की। इसमें कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, सपा के संस्थापक मुलायम सिंह यादव, टीआर बालू, फारूक अब्दुल्ला, अधीर रंजन चौधरी का नाम शामिल था। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ चौक।